हेलो गाइस, हमारे पास आज गोबो गोस राउंड 900 है और देख सकते हैं नीचे सबवूफर आपको दिख रहा होगा। तो दोस्तों अभी इसको जैसे ही प्ले करूँगा ना तो ये जो है ये पूरा एकदम वाइब्रेट होने लगेगा, जबकि वो इसका डिस्टेंस लगभग 10 मीटर के अराउंड है। ठीक है, तो चलिए सॉन्ग प्ले करते हैं।